सभी बीदर के मैकेनिक भाइयों को अनिल पसारी का नमस्ते। दोस्तों, ये होंडा शाइन 2020 मॉडल है। ये गाड़ी में सब कुछ चालू है, जैसे कि इसका करंट, इग्निशन सब चालू है। तो इसमें बंद है तो एक फ्यूल पंप बंद है। अभी हमको ईसीएम गया या फ्यूल पंप गया, इसके बारे में हमको कंफर्म करना है। तो हम कैसे कंफर्म करेंगे, अभी मैं आपको बताता हूँ कैसे। इसमें आता है 3 फेस मोटर, तीनों फेस में आना चाहिए 2.5 से 3.5 वोल्टेज। अभी हम चेक करते हैं कि हम मल्टीमीटर है, अर्थिंग लगाया हूँ। चाबी ऑन करो, कितना आ रहा है? 12 वोल्टेज आ रहा है। कितना आना? बंद करके चालू करो और एक बार। कितना आ रहा है? 11.7। बंद करके चालू करो और एक बार। कितना आ रहा है? 10 वोल्टेज आ रहा है। ये रॉन्ग। सेकेंड वायर में चेक करो, इधर पता भी सेकेंड में लगा लो। अभी बंद करके चालू करो, उसमें कुछ भी नहीं आ रहा, 0 और एक। अभी नेक्स्ट 3 फेस है और एक फेस में चेक करो और बंद करके चालू करो, इसमें कुछ भी नहीं आ रहा। यानी कि इसके अंदर एक वायर में, नीचे पता भाई, एक ही वायर में आप करके ऑन करो। कितना आ रहा? 12 वोल्ट आ रहा है। यानी कि 12 वोल्ट, यानी कि ईसीएम इसका फेल है। तो हमको कैसा कंफर्म होगा कि इसका ईसीएम फेल है? इसका चेक करने का यही तरीका, 3 फेस मोटर में 3 में 3.5 वोल्टेज आना, 3.5, 2 से 2.8 तक आना। अभी इसका ईसीयू को हमको चेक करने के लिए भी नेक्स्ट प्रोग्राम। अभी मेरे पास अपने पास एक ईसीयू है, कि मेरा खुद का ईसीएम है, उसको मैं बता दूँ तो ईसीएम हटा दे रहा हूँ। ये साइड आ जाओ, ये मेरा खुद का ईसीयू मैं टेस्टिंग के लिए रखा हूँ। गाड़ी का इश्यू है, ये तो निकाल दिया। ये मेरा खुद का डेमो है, डेमो इसी लगा के बताता हूँ आपको। वो लगा दो, तीनों पतला। आओ भाई, इधर आओ। नेक्स्ट मीटर अर्थिंग लगा भैया। मल्टीमीटर को 20 वोल्टेज पे सेट करके चेक करना है। अभी सेम प्रोसेसर 3 फेस में आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ कितना वोल्टेज आना चाहिए। 1 सेकेंड, एक कपड़ा ऑन ऑफ करो। मीटर में देखो कितना आया, 2.8। और एक बार ऑन करके ऑफ करो, कितना आ रहा? 2.8। ओके। सेकेंड फेस ऑन ऑफ करो, 2.8। ओके, कंफर्म दोनों में। थर्ड फेस 2.8, यानी कि तीनों फेस में 28 आ रहा। अभी हम इस गाड़ी को ईसीएम अभी कैसा मोटर वर्क करता हूँ मैं आपको बताता हूँ। मोटर कलेक्शन दे रहा हूँ। मुश्किल है, 1 सेकेंड। कलेक्शन दे दिए। अभी देखो दोस्तों, आपकी नई गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। ऐसी छोटी चीज़ के लिए हमको, हर चीज़ के लिए इतना नहीं सोचना चाहिए वायरिंग पार्ट है या ईसीएम गया क्या गया। इजी मालूम होता है आपको, सिर्फ मल्टीमीटर आपको यूज़ करने आ गया तो आप पहचान सकते हैं आपका ईसीयू गया, सिस्टम क्या गया। परफेक्ट है। अभी आपको वही पुराना इश्यू पे भी मैं चालू करके दिखाता हूँ, होता है कि नहीं, देखो। इस केस में आपको गाड़ी 100% स्टार्ट नहीं होगा। आप कितना भी सर्च मार लो, क्या भी कर लो, गाड़ी चालू होने वाला नहीं। BS6 कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई भी बना सकता। थोड़ा अपना ध्यान लगा के चाहिए तो डन। ये मेरी थोड़ी ये विचार थी कि आप सभी लोग समझो, आप सभी लोग सीखो बोलने का छोटा सा वीडियो था। सभी मैकेनिक भाइयों को नमस्ते, नहीं पसंद क्लोज करो।